वन प्लस। वन प्लस के जितने भी फ़ोन हैं उनमें से एक्चुअली क्या है कि बहुत सारे लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं, वीडियोस बनाते हैं या कुछ भी काम करते हैं जहाँ उनको स्क्रीन रिकॉर्ड करने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है कि हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन एक चीज़ क्या हो इशू होता है, इशू नहीं बोलेंगे, सेटिंग का प्रॉब्लम बोलेंगे कि सेटिंग सही से नहीं होती है, जिस वजह से हमारी वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो पाती है। तो बहुत सारी जगह आपने यूट्यूब पे सर्च किया होगा, बहुत सारी चीज़ें, और उससे बेनिफिट नहीं होता है। मुझे भी नहीं हुआ था एक्चुअली। तो मुझे कैसे फ़ायदा हुआ, मतलब जो मैंने सेटिंग की जिससे मेरा कि जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, अभी भी मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ही कर रहा हूँ वन प्लस के फ़ोन से। तो उससे मेरा ये इशू कैसे सॉल्व हुआ, मतलब क्या हुआ, कैसे मैंने सेटिंग किया। आपने यूट्यूब पे देखा होगा, वो बताते हैं स्क्रीन ऊपर आई है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ये ऑप्शन है, यहाँ पे आपने क्लिक किया तो खोल लेंगे तो आइकॉन बन के आ जाता है। सेटिंग पे जाइए, वॉइस वाली सेटिंग जो है वो कर दीजिए। वो बहुत सारे लोगों ने किया है लेकिन उससे बेनिफिट नहीं होता। एक्चुअल सेटिंग क्या है मैं बता देता हूँ जो आपकी आती है। यहाँ पे आइए आप, और फिर उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आप जैसे आए तो यहाँ पे आपको सेटिंग ऑप्शन ही आपकी खुल गई, ठीक है। इस पर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे बस आप आइए स्टोरेज वाले ऑप्शन पे, यहाँ से बैक कर दीजिए। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सीधे ऐप मैनेजमेंट वाले पे आइए, ऐप लिस्ट खोलिए। ऐप लिस्ट आपकी खुल गई, यहाँ पे आइए, शो सिस्टम कीजिए। शो सिस्टम की ये सेटिंग खुल गई आपकी। ये यहाँ से आ जाइए, स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप डाल दीजिए। यहाँ पे आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग सर्च कीजिए, स्क्रीन रिकॉर्डिंग ये खुल गई आपकी। यहाँ पे अब आपका आएगा परमिशन। तो यहाँ देखिए, जैसे कि यहाँ मैंने अलाउड करके रखा हुआ माइक्रोफोन। अगर आपके फ़ोन में अलाउड नहीं है तो इसको वन प्लस, ये मतलब ये जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पे आइए, माइक्रोफोन को ये आइए और अलाउ ओनली वाइल यूजिंग दिस ऐप, ये सेटिंग पर डाल के छोड़ देना है, आपको कुछ नहीं करना है। और इसके बाद आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपका पक्का वॉइस आने लगेगा। आपका जो इशू है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का, कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं और वॉइस नहीं आती है, तो वो वॉइस आने लगेगी, आपको कोई इशू नहीं होगा। आपका स्क्रीन रिकॉर्डर बहुत मस्त काम करेगा, आपका जो भी करना चाहेंगे कर लेंगे। तो आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में बताइए। आपका इशू अगर सॉल्व हुआ, आपको ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाली प्रॉब्लम ठीक हो गई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। ओके, तो और नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आपको वो मुझे सजेस्ट कर दीजिए कमेंट बॉक्स में, या आपको कोई भी इशू हो रहा हो तो वो मुझे बताइए, तो मैं उसके रिलेटेड आपको वीडियो बना के आपका इशू सॉल्व करूँगा। थैंक यू। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।